Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. Student, today I will teach you sound of E. Double E P E. ये आपके पेज नंबर 20 पे है बुक में. आपको वहाँ से ओनली रीड करना है, आपको कॉपीराइट नहीं करना है उसको. ओके, सो लेट्स वी आर स्टार्ट. E E. उससे पहले हम डेट देखेंगे. आज डेट कौन सी है? 25/8/2020. देन डे इज़ टुडे ट्यूसडे. ओके, सो लेट्स वी आर स्टार्ट. ड डी. डी की साउंड मैंने आपको बताई थी होती है ड. ड और यहाँ पे क्या है? EPP. तो पढ़ेंगे डीप. ड ईप डीप. के की साउंड होती है क. क ईप कीप. क ईप कीप. एस की साउंड स और एच की साउंड ह. शी श ईप शीप. एस की साउंड स और एच की साउंड ह, तो हम पढ़ेंगे शीप. ओके, अब देखो जे की साउंड होती है ज और ये ईप जीप. ज की साउंड ज और ईप जीप. डब्ल्यू की साउंड व ईप वीप. व ईप वीप. एस की साउंड स और एल की साउंड ल स्ल. हमें इनको एक साथ पढ़ना है. स्ल ईप स्लीप. स्ल ईप स्लीप. एक बार फिर से पढ़ें. ड ईप डीप. ड ईप डीप. क ईप कीप. क ईप कीप. श ईप शीप. श ईप शीप. ज ईप जीप. ज ईप जीप. व ईप वीप. व ईप वीप. स्ल ईप स्लीप. स्ल ईप स्लीप. ये आपको अपनी बुक में पेज नंबर 20 पे आपको पढ़ना है. ओके, ओनली आपको रीड करना है, कॉपीराइट नहीं करना है बच्चों. ओके.